हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। फिर से एक बार स्वागत करता हूँ आप सबका हमारे ब्लॉग में। दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे। दोस्तों, आज हुआ ये क्या कि बिल्ली सैमी का जो दोस्त है बिल्ली, वो हम लोग के घर के पीछे में बच्चा दिया है 4-5 तो सैमी उसके साथ खेलता है। तो आज वो क्या हुआ, रात से ही हम लोग का स्कॉर्पियो में 4 व्हीलर में वो फंसा हुआ था। तो वो बहुत देर से फंसा हुआ था, तो हम लोगों ने आज देखा वो कहाँ पे फंसा हुआ है। तो आइए आप लोग को भी ले चलते हैं वहाँ पे और उसकी जान बचाने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, ठंडा में बेचारा वो बहुत ही रो रहा है, बहुत ही ज़्यादा। सैमी आके बोला पापा चलो उस बिल्ली को निकालो निकालो करके। तो आज हम लोग जा रहे हैं उसकी हेल्प करने। तो आइए आप लोग को लेके चलते हैं। देखिए, इस गाड़ी में एक बिल्ली फंस गया है। अरे बिल्लू, बाहर आएगा तो निकलेगा। अंदर कहाँ जा रहा है? आंखों को बंद करके पूरा एकदम है, मुंह दिख रहा उसका। भगवान, कैसे घुस गया? देखिए, उसका मुंडी दिख रहा है। ऐसे में उधर कहाँ से लूज हो रहा है, निकल आया आया आया। क्या आ रहा है आँख सब उसका निकल जा रहा है एकदम। कि हम लोग सुबह से लगे हैं इसको निकालने के लिए। टाने रहेगा, छोड़ेगा नहीं। कहीं मुंह पूरा भयानक फंसा लिया। अरे जल्दी बाहर, जल्दी बाहर। आया आया, आजा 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 आजा, जल्दी आ। ये देखिए, देखिए निकल गया। लो पकड़ो पकड़ो इसको, जाओ घर में छोड़ दो। पूरा हम लोग को खोलना पड़ा, तब जाके निकला वो। दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि बिल्ली को कैसे निकाला गया। तो दोस्तों, ये 2 मिनट का वीडियो के माध्यम से हम लोग ये बात आप लोग तक पहुंचाना चाहते हैं कि अगर कोई भी बेजुबान जानवर कहीं पे भी कोई भी तकलीफ में हो, तो आप लोग प्लीज़ उसको इग्नोर ना करते हुए उसकी हेल्प करें। और इंसान तो बोल सकता है तो वो हेल्प मांग सकता है, पर बेजान जानवर तो हेल्प नहीं मांग सकता है। तो वो बिल्ली बहुत ही देर से रात से रो रहा था। हम लोग देखे क्या हो रहा है, तो सुबह उठे तो गए देखे ऐसा ऐसा, तो उसको जाके हम लोग निकाले, हेल्प किए। तो ऐसे ही आप लोग भी हेल्प करिए बेजान जानवर का दोस्तों। और दोस्तों, हो सके तो ये वीडियो को वायरल करिए ताकि लोगों तक पहुंच सके कि बेजान जानवर का हेल्प कैसे करें। ऐसे तो सोशल मीडिया में बहुत ही सारा इस तरह का वीडियो आप लोगों को मिलेगा, लेकिन हम लोगों ने भी एक छोटा सा ब्लॉग बनाया है, इसमें आप लोग देख सकते हैं। सुबह सुबह हम लोग देखे तो हम लोग बोले कि आज कोई ब्लॉग ना बना के इसी का ब्लॉग बनाया जाए, ताकि आप लोग तक बात को पहुंचे और आप लोग देख सके हम लोगों ने कैसे बिल्ली का हेल्प किया। तो दोस्तों, बोलने का आप लोग समझ गए होंगे, देख लिए हों कैसे निकाला। कोई ये हम लोग फेक नहीं था कि बिल्ली को हम लोग फंसा के निकाले, ये हो गया था, वो फंसा हुआ था रात से। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को एंड तक देखना जरूर। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब करना। और दोस्तों, अगर ये ब्लॉग आप लोग फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो प्लीज़ जाके पेज को फॉलो करिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों, मिलेंगे फिर से इसी तरह कोई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए विदा लेते हैं दोस्तों, बाय बाय।